क्या आप जानते हैं कि गायों की भी सबसे अच्छी दोस्त होती हैं? वे अपने झुंड के कुछ सदस्यों के साथ गहरे रिश्ते बनाती हैं। जब वे उनसे अलग होती हैं, तो तनाव महसूस करती हैं। हमारी तरह ही गायें सामाजिक प्राणी होती हैं। वे अपनी दोस्तों के साथ खेलती हैं, साथ में चरती हैं। यह दोस्ती उनके जीवन को खुशनुमा बनाती है। तो अगली बार जब आप गायों को देखें, उनकी दोस्ती के बारे में जरूर सोचें। क्या आपको यह जानकारी पसंद आई? इस तरह की और रोचक तथ्य जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।